अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम आए हैं शेखवान मंडी, जो अपनी जगह बदल चुकी है। ये कैंप लगाया है हुफ एंड पा की तरफ से, और डॉक्टर उसामा साहब हैं हमारे, इन्होंने इधर उसामा एनिमल केयर सेंटर बनाया। तो हमारी कोशिश है, इस मंडी में हम आए हैं बेसिकली मंडी देखने, और डॉक्टर साहब ने यहाँ काम शुरू किया है, तो ये इनका थोड़ा सा प्रमोशन के लिए और साथ में मंडी के लोगों के लिए हमने जो है कुछ आसानियाँ पैदा करनी है। अल्ट्रासाउंड की सहूलत लेके आए हैं बकरियों के लिए। खास तौर पे अक्सर लोग झूठ बोल के भी बकरियां बेच देते हैं कि हमारा जानवर प्रेग्नेंट है या नहीं प्रेग्नेंट, मतलब खाली बकरियां भी वैसे ही बेच देते हैं। तो किसी को भी अगर यहाँ पर ज़रूरत होगी तो इंशाल्लाह हम उन्हें अल्ट्रासाउंड भी करके देंगे। यहाँ हमने देखा भाई बड़ी बेईमानियाँ होती हैं। बाकी आज छोटा छोटा आपको मंडी का जो है सीन भी दिखाएंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। हमें जी ज़्यादा बातें नहीं करनी आती, बस शॉर्ट क्लिप आपको दिखाएंगे मंडी में जो भी था। इंशाल्लाह हमारा हर संडे को कैंप हुआ करेगा। जो भी दोस्त मंडी आएंगे तो उनसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह। तो अभी जो शॉर्ट्स क्लिप हैं वो बगैर आवाज़ के देखें। ये भैंस थी, सुबह सुबह ही हमें नज़र आई। भाई कहते थे कुछ नहीं है, ये वैसे ही मुँह में घास रखती है।